हो गया। चलो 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 चलो। हाँ बैठा। अभी खाना वाना हो गया, चलते परमानेंट माउंट हो जा। अभी स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट। अभी 2 घंटे 4 मिनट का रास्ता है। कहाँ रह गए? आ रहे। अभी तो 2 घंटे का रास्ता है। हैं? बैंगलोर का आउटस्कर्ट है ये। हाँ शोले का जो हिल्स है हाँ वो भी इधर ही है। शोले वाला हिल्स यहाँ से थोड़ा सा और आगे है। ये जो दिख रहा है यही वाला है शायद से। तो गए तो पूरा शूटिंग उधर ही हुआ वही गाँव में।
अच्छा गांव है क्या उधर? ये जो रामनगर है ना, हाँ यही तो है शोले फिल्म में, इसी का रेलवे स्टेशन है रामनगर का। ये जो पहाड़ी है ना, ये जो दिख रही है वही है शोले वाली रामनगर। अच्छा हाँ वो देखो देखो ऊपर ऊपर कुछ अलग से है। चलेगा मैप में तो यही लेके आएगा। तनवर सर बोल रहे हैं कि यहाँ पर शोले की शूटिंग हुई थी। या तो वो पहाड़ है या तो साइड में है जो। शोले हाँ शोले मूवी की शूटिंग इधर ही हुई थी। ऑन है। इधर नहीं जाना, उधर ही चलेंगे। अब उधर ही रुकेंगे, इधर उधर नहीं रुकेंगे। पहाड़ अच्छे लग रहे हैं ये, मैं बोल रहा हूँ पहाड़ बड़े सही है, एकदम मस्त वाला। ये वाला जो पहाड़ है ना, एक तो ये है सामने और एक पीछे। यहाँ मामा लोग हर जगह हैं। कूदा क्यों रहा है? ओह ग्रीन वॉलेट ग्रीन बाइक, ग्रीन वॉलेट ग्रीन बाइक। अरे कितना ले रहे हो? रेड लाइट पे शॉपिंग करना। अबे एक दे रहा है, दूसरा क्यों आ रहा है नहीं समझ में आ रहा। बोले एक से तो ले ही रहे। ले लो ले लो। क्या करूँ, ले खा ले। खाते रहो। 5-5 पीस है पूरा, 5-5 है। चला जाएंगे, चल चल चल। चलो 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 चलो। ट्रैफिक ट्रैफिक ट्रैफिक। हाँ तो दो उल्टा ही आओगे। ठीक है वहाँ से पता नहीं क्या यार, शॉर्टकट मार के क्या मतलब, उसी में किसी में लग जाएगा ना, दे विल फाइट, और कुछ नहीं है। हाँ वीडियोग्राफी। ये देखो कुछ ज़्यादा जल्दी है। बेटा मौज कर दी, हाँ मौज कर दी। हाथ में आ गए पूरे। ये क्या गंदे गंदे काम कर रहे हो, रोड पे फुग्गा फोड़ रहे हो। मैं बोल रहा हूँ रोड पे फुग्गा फोड़ रहे हो।
होते हैं यार। आप देख रहे हो क्या हुआ है? क्या हुआ तेरे हाथ में? छाले पड़ गए इसके हाथ में। हाथ चूते तो ग्लव्स पहन के चला रहा है, ठीक है? आपको चाहिए क्या? लाया है, रखा है ये ग्लव्स। मैं पहनूंगा दोबारा। मेरे पास है, मेरी ही है। आपके पास भी है? इस वाली चेन में क्या है ना, उसमें प्रॉब्लम होती है, ट्रैफिक में चलाने प्रॉब्लम हो जाती है। अरे यार ट्रैफिक में पूरा ट्रैफिक सब पे खराब हो गया। कॉफ़ी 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 यहाँ इसकी लगी पड़ी है सर। यार सब पे खराब हो रखा आपको। सुमित क्या बोल रहा है सुनो, सुमित क्या बोल रहा है कि आपको यहाँ सब पे खराब हो रखा है, आपको ट्रैफिक की पड़ी। यार सब पे खराब हो रखा है। कर रहा है, मैंने कहा यार ये सुमित रास्ते में ऐसे तो पैर सीधा कर रहा है। साउथ तू आवाज़ सुन रहा है अभी यार, सुमित ऐसे से नाच रहा है पीछे ही। साउथ तू आवाज़ सुन रहा है? लस सुन तो रहा हूँ यार। इसके इसकी आवाज़ सुन रहा है, क्या हुआ? चले चलो। घुसते जा रहा है साला। ओवरटेक भी भैंस ऐसी जगह पर करते हैं जहाँ पर सॉलिड लाइन है यार, बीच में तो ओवरटेक कर रहा है के। और कौन लाइसेंस दे देता है? गाड़ी लेने के बाद ना 4 व्हीलर ये आपको पता नहीं क्या समझता हूँ। देखो एक ये भी है, सारे खोल के देखो एक और है बस वाले। So you wanna go to war with me? You're talking like you think you're royalty. You think that I'm afraid, but I don't break. I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine, but I am here to stay. Won't look away. The storm is coming, so you better start running. No, you can't control, feel it in my bones. I'm coming for the, coming for the.
coming for the throne. I'm coming for the throne. So you wanna be my enemy? You should've known I'd never kiss the rain. Ice runs in my veins, won't play it safe. I don't belong with your nobility. Who died and made you king of anything? You think that I'm insane? It's your mistake. Kingdoms rise and fall. I've come to take it all. I'll take it. I've come to take it. Kingdoms rise and fall. I've come to take it all. I'll take it all. A storm is coming, so you better start running. No, you can't control, feel it in my bones. I'm coming for the, coming for the. I'm coming for the throne. I'm coming for the throne. કેમ છો? મોજામાં મોજામાં બોલते हैं મોજામાં મજામાં મજામાં છે ભાઈ. સાઈ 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 ओ लौंडे हाय सर. हाय ऑफ द जोश सुमित. पिछवाड़ा पकड़ा है। चला नहीं बोलता क्या ये सामान क्या ऐसा क्या लेके आया आप उधर? चलो चलो उतरो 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 ऐसे रुको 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 कहू हाँ भाई क्या चल रहा है? ये है हमारा शिव समुद्र. क्या है? क्योंकि मैं तो भाई नहीं सुन पाया क्या है भाई ये है शिव समुद्र वाटरफॉल. शिव समुद्र वाटर. ठीक है, मंदिर यहाँ से कुछ दूर है थोड़ा, जस्ट पहाड़ के वो पार मंदिर है. सारे लोग इधर आओ. सुमित सर हेलो कर लो. पानी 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 का फ्रिज बन जाएगा. फेमस है काफ़ी. आप कुछ बताना चाहेंगे? क्या बताना चाहेंगे यार, काफ़ी उमस है पानी कितने करीब आने के बाद भी यार, ऐसा लग रहा है सूरज के करीब आ गए हम लोग. और वहाँ आपको नीचे नहीं जाने दिया जा रहा है, ऐसा पानी की आवाज़ सुन के कैसा लग रहा है आपको? ऐसा लग रहा है स्विमिंग पूल में जाके वापस बाहर फेंक दिया. ना यार, पैसे देने के बाद भी बाहर नहीं दिया. ऐसा लग रहा है कि यार जन्नत के करीब है, बट छू नहीं पा रहे हम लोग. किसको जन्नत? किसी का नाम है या इसको जन्नत? यही है यार जन्नत. देख लो, इससे बड़ी चीज़ क्या हो सकती है? मैं सोचा किसी और जन्नत के बारे में बात कर रहा हूँ. यही है जन्नत. अपने जन्नत जुबैर के बारे में नहीं बोल रहा मैं. उसको उसके अलावा यार टिकटॉक से बाहर निकलते हैं. भगा दिया गया. कैमरे पे कैद हुआ. आजा आजा, वीडियो भी आएगा. हेलो यूट्यूब. तो अभी हम पहुंच चुके हैं आफ्टर अराउंड 3.5 hours ऑफ जर्नी थ्रू बाइक्स, जिसका वीडियो आपने देखा होगा ऑफ कोर्स. हमने बहुत मस्ती की एंड फाइनली हम पहुंच गए. वर्थ वाइल था एंड आफ्टर ग्रूलिंग शेटर ऑफिस वर्क एंड ऑल. ये आपका था, बहुत सही मज़ा आया. जस्ट लुक इट आउट. बहुत सही व्यू है. मिलेगी. ऐसे खड़े होगा, जैसे मैं खड़ा हूँ वैसे खड़े होगा.
ऐसे इधर इधर इसी जगह पे आ जाओ। यहाँ पे एक गाँव है वहाँ पे लेट अस एंजॉय। तुम्हारा नहीं बना रहा, साइड हो जा। तो बच्चों ना करो ये पूरा गया सारे एक बार इधर